पर्पल। ठीक है, इस तरह से राउंड होगी। इसके अंदर कितनी पिन्स होती है? 6 पिन्स होती है। एंड हैव अ राउंड कनेक्टर्स। राउंड कनेक्टर्स होते हैं, मैंने बताया अभी में गोल होते हैं। देयर आर मेजरली 2 साइड्स ऑफ PS2 केबल। 2 साइड्स में PS2 केबल आती है। ठीक है, द स्मॉलर साइज इज द मोस्ट कॉमन केबल। जो स्मॉलर साइज ज्यादातर केबल्स में आता था, और उसके बाद जो है बट सम अडेप्टर्स, कुछ अडेप्टर्स होते थे जो यूज किए जाते थे, कन्वर्टेड इनटू अ लॉन्ग साइज। क्या करते थे कि कुछ कनेक्टर आते हैं, क्या होता है कि उसमें दूसरे केबल्स को कनेक्ट करके उस वायर को और लंबा कर देते हैं। देखा है ना, उस कनेक्टर को लगा के जो PS2 केबल से और लंबा भी किया जाता था। जितनी लेंथ होती थी वो अगर सफिशिएंट नहीं है तो क्या करते थे, कनेक्टर्स लेते थे, बीच में कनेक्टर्स लगाए और केबल को और लंबा कर दिया। ठीक है, दिस केबल इज नाउ रिप्लेस्ड विद USB केबल। किससे रिप्लेस हो गई ये वाली केबल? USB केबल से। क्या है USB केबल? यूनिवर्सल सीरियल बस। अब हमारे पास सेकंड टॉपिक है लाइटनिंग। दिस इज ऑल्सो अ कनेक्टर। ठीक है, ये भी क्या है? एक कनेक्टर होता है। लाइटनिंग इज अ लेटेस्ट जनरेशन ऑफ आईफोन और आईपैड कनेक्टर्स। जो लेटेस्ट जनरेशन है हमारी, जो अभी फिलहाल चल रही है, उसमें आईफोन और आईपैड के लिए कनेक्टर का यूज कनेक्टर होता है। ठीक है, और इसका यूज कहाँ पर किया जाता है? इट इज यूज टू चार्ज एप्पल डिवाइसेस। एप्पल के डिवाइसेस को चार्ज करने के लिए भी हम इस कनेक्टर का यूज करते हैं। जैसे एप्पल आईफोन।